दोस्तों नमस्कार। आज मैं सर्दी के मौसम की कुछ ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन लेके आया हूँ जो हर घर में रखने योग्य मेडिसिन है। ये होम्योपैथिक मेडिसिन नो साइड इफ़ेक्ट वाली मेडिसिन है। इसमें 5 मेडिसिन प्रमुख हैं जो सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, बदन दर्द, सर दर्द, इनमें सभी में प्रयोग होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मेडिसिन है एकोनाइट। एकोनाइट मेडिसिन ऐसी मेडिसिन है जो एक्यूट तुरंत होने वाली कोई भी चीज़ हो, जैसे बैठे हैं घंटे 2 घंटे में जुकाम आ गया, खांसी होने लगी या कहीं दर्द होने लगा, एकदम दर्द एकदम हो जाए, उसके लिए एकोनाइट 30 इसकी 4-4 ड्रॉप 10-10 मिनट के अंतर से 2-3 बार दे दीजिए। तुरंत होने वाली चीज़ बिल्कुल बंद हो जाएगी, बिल्कुल आराम आ जाएगा। दूसरी मेडिसिन है आर्सेनिक। आर्सेनिक मेडिसिन एक ऐसी मेडिसिन है, आर्सेनिक 30। इसको लेने के लिए अपन किस चीज़ों में ले सकते हैं? सर्दी, जुकाम, खांसी, जो हवा लगने से सर्दी हुई है, जिसमें नाक हो बह रही है मगर उसमें जलन है, ठीक है, गले में थोड़ी सी जलन टाइप की है, उसमें बुखार भी है, जिसमें प्यास बिल्कुल नहीं है, उसमें आप आर्सेनिक दे सकते हैं। आर्सेनिक बहुत अच्छा काम करेगी। तीसरी मेडिसिन है ब्राइनिया। ब्राइनिया में ऐसा लक्षण है कि ब्राइनिया का मरीज हिलना डुलना पसंद नहीं करता है, बुखार आ गया है तो बिल्कुल शांत बैठना पसंद करता है, ज़्यादा हिलने डुलने से या ज़्यादा चलने फिरने से उसको तकलीफ़ बढ़ती है। ऐसी कंडीशन में अपन ब्राइनिया दे सकते हैं। ब्राइनिया सर दर्द, सर्दी, जुकाम, बदन दर्द, ये सभी में काम आती है। तीसरी मेडिसिन है बेलाडोना। बेलाडोना में क्या होता है कि अगर किसी को सर दर्द एकदम तमतमा के सर दर्द होने लगा, चेहरा बिल्कुल लाल हो रहा है, गले बिल्कुल बैठ गया है, गले में बहुत फांसें टाइप की हो रही हैं, निगलने में भी दिक्कत हो रही है, कोई चीज़ खाना भी निगलने में दिक्कत हो रही, उसके लिए बेलाडोना सबसे अच्छी दवा है। और 5वीं दवा है इपिटोरियम पर्फ। इपिटोरियम पर्फ का एक ही लक्षण है, सर्दी, जुकाम, बुखार सभी चीज़ है। बुखार में एक मेन लक्षण है कि इसमें शरीर के जोड़ जोड़ में दर्द, इपिटोरियम पर्फ में शरीर में जोड़ जोड़ में दर्द, भयंकर दर्द है, इसमें इपिटोरियम पर्फ आप दे सकते हो। अगर अपन को 5 दवाओं में समझ में नहीं आ रहा है तो अपन 5 दवाओं की 5-5 ml एक शीशी में कर लें। 5 दवाओं की 5-5 ml सभी का बराबर नाप से डाल लें और उसको आप बढ़िया इस तरीके से उसको बोतल को हिला लें, थोड़ा सा स्टॉक मार लें और उसको 5-5 बूंद थोड़े से पानी में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम 3 दिन लीजिए। जितनी भी मैंने ये आपको रोग बताए वो सारे रोगों में आपको आराम मिल जाएगा। 3-4 दिन में बिल्कुल परफेक्ट आप क्योर हो जाएंगे। नमस्कार, जय हिंद।